संगवारी हो का आप मन अपन ट्रैक्टर कुछ इस प्रकार से मॉडिफाई करवाना चाहते हो तो आज आगे हमें ऐसे दुकान में जहाँ पे आप मतलब मिली संगवारी हो बड़े बड़े इस प्रकार से बूफर, इस प्रकार से अलग अलग स्टेयरिंग, रंग बिरंगी एलईडी लाइट वाले छत, साइलेंसर भी अलग अलग प्रकार के मिली। साइलेंसर के धुआं निकले वाले जगह में ये हड्डी के मुहला लगा सकत हो और आप मन अपन लड़का के लिए छोटे छोटे ट्रैक्टर भी ऑर्डर कर सकते। यहाँ आप मला नया ट्राली, कृषि से संबंधित सबो प्रकार के उपकरण और ट्रैक्टर में डोजर लगाए जाते, नया डोजर बनाया जाता। लेकिन मोर पास तो ट्रैक्टर नहीं है। अगर आप मन के पास ट्रैक्टर है और आप मन सामान लगवाना चाहते हो तो चलिए आओ मयंक इलेक्ट्रिकल। एकर जो लोकेशन है गंडई के दुर्ग रोड रूमझुम होटल के जस्ट सामने, खैरागढ़ छुई खदान गंडई। अगर मोर वीडियो ला देख के आहा नहीं करके बोलू संगवारी हो तो आप मन के लिए स्पेशल ऑफर है।